बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लजीज चिकन मुमताज़ की रेसिपी बनाएंगे। बहुत लाजवाब ये चिकन बनकर तैयार होती है। तो चलते हैं पहले रेसिपी की तरफ। सबसे पहले एक पैन लेंगे, पैन में डालेंगे ऑयल, तकरीबन हाफ़ कप ऑयल लेंगे और इसमें मैंने डाल दिया है यहाँ पर प्याज। तकरीबन दो अदद मैंने प्याज लिए थे नॉर्मल साइज़ के, इसको मैंने नॉर्मल स्लाइस में कट कर लिया है। सिर्फ फ्राई करेंगे, कलर चेंज नहीं करेंगे। जैसे ही कलर प्याज हमारे सॉफ्ट होना शुरू होंगे, इसमें मैं डाल दूँगी टमाटर। ठीक है, टमाटर डाल देंगे। तकरीबन 2 बड़े साइज़ के टमाटर मैंने लिए थे और इसको भी इसके साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्ती जब खुशबू आने लगे कि टमाटर और अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्चों को भी 2 से 3 हरी मिर्चों को इस तरह से कट करके और इस तरह से डाल देंगे और इन तीनों चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। इस तरह से फ्राई कर जब हम बनाते हैं तो हमारी ग्रेवी बहुत ही क्रीमी, बहुत ही स्मूथ बनती है और प्याज में एक ख़ास स्मेल होती है, वो ख़त्म हो जाती है। बस अच्छे से फ्राई करेंगे, कलर चेंज नहीं करना। जैसे ये दो चीज़ें सॉफ्ट हो जाएंगी, इनको निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें 2 बादियान के फूल हैं, तकरीबन हाफ़ चम्मच मैंने ली थी यहाँ पर काली मिर्चें और 4 से 5 ले ली थी मैंने सब्ज़ इलायची। ठीक है, ये सारी चीज़ें डालकर साथ ही चिकन डाल देंगे। चिकन को करेंगे बहुत ही अच्छे से इस खड़े मसाले के साथ फ्राई। तो खड़े मसाले के साथ फ्राई करेंगे, बहुत ही मज़ेदार खुशबू बनेगी इसमें, बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा इसका। और बादियान के फूल, काली मिर्चें और आपने हरी इलायची डालनी है, इसके अलावा और कोई खड़े मसाले नहीं जाएंगे। अच्छे से चिकन के साथ फ्राई करेंगे कि चिकन का कलर चेंज हो जाए और चिकन में से अच्छी सी खुशबू आने लगे। चिकन का कच्चापन, चिकन की एक स्मेल होती है, वो रिमूव करेंगे। यहाँ पर अच्छे से फ्राई करेंगे, तकरीबन 5 से 7 मिनट चिकन को फ्राई करेंगे और जैसे ही चिकन फ्राई हो जाएगा तो यहाँ पर लहसुन अदरक का फ्रेश पेस्ट डाल देंगे और तकरीबन मैंने यहाँ पर 2 से ढाई चम्मच जो है वो लहसुन अदरक का पेस्ट यूज़ किया है। तो क्योंकि मेरे पास जो चिकन है वो तकरीबन 1 से 1.25 किलो के करीब है, तो बोटियाँ मैंने थोड़ी सी बड़ी रखवाई थी। तो कढ़ाई में या चिकन मलाई हांडी में, चिकन कढ़ाई में तो बोटियाँ जो हैं वो थोड़ी सी बड़ी अच्छी लगती हैं। अच्छे से जमकर इसकी हमने यहाँ पे भुनाई करनी है। जब आपको लगे कि चिकन बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है लहसुन अदरक के साथ, तो हम अपना ब्लेंड किया हुआ पेस्ट इसके अंदर डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद अच्छे से हमने चिकन में मिक्स करना है और चलाते हुए इसको अच्छे से भून लेंगे। ठीक हो गया। तो यहाँ पर सारी चीज़ें पकी हुई हैं ऑलमोस्ट, लेकिन फिर भी चिकन के साथ इसको हमने पकाना है और कोशिश करनी है कि इस तरह का चम्मच यूज़ करें ताकि चिकन की बोटियाँ जो हैं वो टूटे नहीं। तो इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है और देख लीजिए कि इतने अच्छे से मसाला भून रहा है। तो यहाँ पर हम मज़ीद कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें हाफ़ टी स्पून मैंने डाल दी है हल्दी, हाफ़ टी स्पून ही मैंने नमक डाल दिया है, हाफ़ टी स्पून से ज़्यादा मैंने काली मिर्चों का पाउडर डाला है। साथ ही मैंने डाल दिया है खुश्क धनिया पाउडर, जो कि दरदरा कूटा हुआ है, तकरीबन 1.5 टी स्पून, और साथ ही मैंने हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाल दिया। अब इन सभी मसालों को चिकन के साथ अच्छे से भून लेंगे ताकि एक अच्छा सा कलर आए, अच्छा सा मिक्स हो जाए, मसाले सारे भुन जाएं और मसालों का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। तो जनाब कितनी मज़ेदार ये रेसिपी है, अगर आपने इसको बनानी है तो आपका बार बार दिल चाहेगा कि इसी रेसिपी को ट्राई की जाए। चिकन की हज़ारों रेसिपीज़ हैं, लेकिन उनमें से एक ये बेस्ट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा जी, चिकन हमारा बहुत अच्छे से भून चुका है, मसाला आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर 1 कप दही अच्छे से फेंट कर हम यहाँ पर इसको डाल देंगे और मीडियम फ्लेम करके इसको हल्के हाथों से चलाते जाएंगे और इसको हम कोशिश करेंगे कि बोटियाँ टूटे नहीं, क्योंकि इस स्टेज पर चिकन जो है वो काफ़ी सॉफ्ट हो रहा है। अभी चिकन हमारा गला नहीं है, तो इसी स्टेज पे हमने चिकन की अच्छे से भुनाई कर लेनी है ताकि कोई कसर बाकी ना रहे। ठीक हो गया। चिकन की भुनाई बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप चिकन की भुनाई नहीं करेंगे तो आपके चिकन में एक अजीब सी स्मेल रहेगी, ना खाने में मज़ा आएगा ना ही देखने में मज़ा आएगा। तो आपने चिकन की बहुत अच्छे से भुनाई कर लेनी है। जब चिकन की अच्छे से भुनाई हो जाए तो हमने यहाँ पर तकरीबन 1 कप पानी डाल देना है ताकि चिकन अच्छे से गल जाए। अब यहाँ पर हमने इसको मिक्स करके पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले में और इसको कवर करके रख देंगे तकरीबन 10 से
8 से 10 मिनट में चिकन बहुत अच्छे से गल जाएगा। ठीक है, चिकन गल जाएगा, चेक कर लेते हैं हम। चिकन हमारा अच्छे से गल चुका है, लेकिन इसमें पानी मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, इसको जो है वो भूनते हुए चिकन को, पानी को खुश्क कर लेंगे। चिकन की भुनाई भी अच्छे से हो जाएगी और पानी भी खुश्क हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं पानी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। इस स्टेज पे मैं डालूँगी 1 टीस्पून कसूरी मेथी, जिसको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है हाथों की मदद से, और इसमें डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस हाफ़ टी स्पून से 1 टीस्पून से ज़्यादा नहीं डालेंगे। अच्छे से इसके साथ भुनाई कर लेंगे, पका लेंगे। और किस किस को रेसिपी अच्छी लग रही है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। एट द एंड हम डालेंगे यहाँ पर फ्रेश क्रीम, तकरीबन हाफ़ प्याली, और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और जो अपनी ग्रेवी को बहुत ही क्रीमी सा बनाने के लिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेश क्रीम मैं यहाँ पर टेट्रा पैक का यूज़ कर रही हूँ, आप घर की दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से उसको फेंटिएगा और उसको डाल लीजिएगा। यहाँ पे डालेंगे एट द एंड हरा धनिया, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, हल्का सा हरा धनिया डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी सी इसकी भुनाई कर लेंगे। ठीक हो गया। अब हमने फ्रेश क्रीम डाल दिया, तो बहुत ज़्यादा हमने इसकी भुनाई नहीं करनी, बस लो फ्लेम पर ही हमने इसको पकाना है और इसका ऑयल सेपरेट करना है। तो अब यहाँ पर इसको हम रख देंगे साइड पर और एक तड़का तैयार करेंगे। तड़का जो है वो बहुत मज़ेदार, इसका बहुत ही मज़ेदार स्टेप है ये, आपने इसको मिस नहीं करना। अच्छा जी, यहाँ पर जैसे ही हमने घी डाला है, घी जैसे ही गर्म होगा तो यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं हरी मिर्चें। ठीक हो गया, हरी मिर्चों को बीच में से इस तरह से कट कर लेंगे। ये वो वाली हरी मिर्चें थोड़ी सी कम तीखी होती हैं, ज़्यादा तीखी लेंगे तो फिर आपकी जो चिकन है वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा। ठीक है, जैसे ही अच्छा सा तड़का बन जाएगा हमने इस चिकन के ऊपर डाल देना है और इसको मिक्स कर लेना है। आप यकीन करें, ये चिकन का जो फ्लेवर यहाँ पर जो हमने फ्राई करके डाला है, ये बहुत ही मज़ेदार लगता है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। और इसको हमने इस तरह से चलाते हुए मिक्स करके इसको कवर कर देंगे, ताकि मिर्चों का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आ जाए और बहुत मज़ेदार सा हमारा चिकन मुमताज़ रेडी हो जाए। तो देखें, ऑयल सेपरेट हो चुका है। इस तरह ऑयल सेपरेट जैसे होता है तो बहुत ही मज़ेदार सी क्रीमी सी जो ग्रेवी तैयार हो जाती है और देखने में भी बहुत मज़े का लगता है। तो बस इसको हमने हल्की आंच पर दम पे रखा था। अब आप देख सकते हैं हमारे चिकन मुमताज़ की ज़बरदस्त सी रेसिपी, लज़ीज़ रेसिपी तैयार हो चुकी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फ़ीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। इसी के साथ मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।